माय गॉड, क्या बात है। ओ मागो टुरुला, इतनी अच्छी खूबसूरती, वाह, यू आर सो प्रेटी। चाचा जी आप क्या कर रहे हो मेगल पे? एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। चाचा नहीं हूँ मैं, इंडियन बॉय। शर्ट क्यों नहीं पहनी आपने? गर्मी लग रही है। अरे फैन चालू करना। ऐसे बैठोगे नहीं मिलेगी आपको लड़कियां बात करने के लिए। मैं लड़कियां थोड़ी ढूंढ रहा हूँ, मैं तो वैसे बस टाइम पास। क्यों, लड़कियों में ऐसा क्या है जो लड़की से ही बात करनी है? अच्छा, ओह ओके। लड़की में वैसे होता क्या है ऐसा? इसका आंसर तो नहीं आता मुझे।